अस्सलामुअलैकुम। ये देखिए चेक करें, अब मुर्गी का लकवा चेक करें। ये देखिए है कोई लकवा, इतनी पुरानी मुर्गी है, देख लें। इस टाइम मुझे 7-8 साल पुरानी मुर्गी है ये। देखिए इसको चेक करें, ये देखिए इसका लकवा कोई है, मुनक्का और काले चने में इकबाल का टीका लगाया इसको। अब ये गर्दन नहीं टेढ़ी कर सकती, ये देखिए कर रही है आपके सामने, नहीं कर रही। देखिए मियाँ वाली की सील है, बहुत पुरानी मुर्गी है। देखिए ये पैर इसके, देखिए देखिए चेक करें।